मैं डॉक्टर स्तुति, रांची क्लिनिक। ये मेरे पेशेंट हैं। इनको प्रॉब्लम थी, कफ बाहर नहीं आता था, सांस फूलता था, खांसी रहती थी, इनका इम्यून पावर बहुत वीक थी। ये बहुत जगह दिखवाए लेकिन इनको रिलीफ नहीं हुआ। डॉक्टर ने इनको सजेस्ट किया कि आपको लंग्स में ब्लॉकेज है, तो इन्होंने ऑपरेशन का सजेस्ट किया डॉक्टर ने इन्हें, लेकिन ये वो चीज नहीं की। फिर यहाँ पे आए, ये 1 महीने के दवा में इनको 60 to 70% रिलीफ हो गया दवा से। मैं जो है एलोपैथ में बहुत परेशान था 2 साल से, और बहुत जगह दवा चला हमारा, कोई रिलीफ नहीं हुआ। लास्ट में डॉक्टर हमको बोले सीटी स्कैन के लिए। जब मैंने सीटी स्कैन कराया तो वो बोले कि आपका लंग्स ब्लॉकेज है और कफ आपका बाहर नहीं होता है, इसकी वजह से आपका खांसी ठीक नहीं हो रहा है, तो इसमें आपको सर्जरी करवाना पड़ेगा। तो हमारे एक रिलेटिव थे, उन्होंने बताया इस संस्था के बारे में और वो लेकर हमको यहाँ पर आए। मुझे यहाँ डॉक्टर 1 महीने का मेडिसिन दिए। 1 महीना में ही मेरे को पूरा खांसी ठीक हो गया और कफ भी बाहर हुआ, प्लस बहुत ज़्यादा रिलीफ महसूस कर रहे हैं। 1 महीना का मेडिसिन में ही मेरे को बहुत ज़्यादा राहत हुआ इस आयुर्वेद के दवा से। मैं इसके लिए आचार्य मनीष जी को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, हार्दिक दिल से। मैं बहुत ज़्यादा रिलीफ महसूस कर रहा हूँ 1 महीने के दौरान।